बड़ा खबर ओडिशा रे पुणी लघुचाप को नहीं बढ़िला चिंता। एही सबु जिले में हेब प्रबल रु अति प्रबल वर्षा जारी है अलर्ट। एपटे अगस्ट 28 रे आसीबो सुभद्रा योजनार पंचम किस्ती 1 कोटी अधिक महिला खाता को जीव टंका। आउ सेपटे SBI ग्राहकों पई आसिला बड़ खबर। मासकु 4टी मागणा कैश ट्रांजैक्शन परे देबाकू पड़िबो चार्ज। सबकिछि जानिबा पई भिडियोटी शेष पर्यंत देखंतु। नमस्कार दर्शक बंधु, आपण देखुछंती ओके ओडिया टेक। आसंतु जानिबा आजिर 3टी बड़ खबर। प्रथम खबर, स्कूल और अंगनवाड़ी केन्द्र छुट्टी घोषणा। प्रबल वर्षा को नजर रखी आज 4टी जिले में स्कूल और अंगनवाड़ी केन्द्र छुट्टी घोषणा करा जायछि। पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना पर जिलापाल माने सतर्कतामूलक पदक्षेप भावे एही निष्पत्ति नेछंती। नवरंगपुर जिले में आज प्रबल रु अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी होईछि। एहाकू दृष्टि रखी जिलार समस्त अंगनवाड़ी सरकारी एवं बेसरकारी शिक्षानुष्ठान बंद रखिबाकू जिलापाल निर्देश दैछंती। तेबे अंगनवाड़ी कर्मी एवं स्कूल रे शिक्षक माने उपस्थित रहिबे। सेहिपरि भद्रक जिलार भद्रक तिहिडी एवं चांदपाली ब्लॉक अणालबिटी स्कूल बंद रहिबो। लगाण वर्षा संभाव्य बन्या परिस्थिति एवं पुनरुद्धार कार्य को नजर रखी जिला प्रशासन एही निष्पत्ति नेछंती। द्वितीय खबर, अगस्ट 28 रे मिलिबो सुभद्रा टंका। एबे आसंतु जानिबा सुभद्रा योजनार सबुठारु बड़ अपडेट। अगस्ट 28 तारिख रे मिलिबो सुभद्रा योजनार पंचम किस्ती। राखी पूर्णिमा अवसर रे राज्यर महिला हिताधिकारी को एही टंका प्रदान करा जिवो बोली उप मुख्यमंत्री प्रभाती परिडा स्पष्ट सूचना दैछंती। 1,26,26,162 जन हिताधिकारी खाता को सुभद्रा टंका आजिबो। सबुठारु बड़ कथा हेउछि एथर 2,21,054 जन हिताधिकारी प्रथम थर पई सुभद्रा टंका पाइबे। अर्थात पूर्वरु जे माने टंका पाई नथिले जांच परे योग्य विवेचित होइतिबा हिताधिकारी को एथर शामिल करा जायछि। आउ जेउ हिताधिकारींकर एकाधिक किस्ती बाकी रहिछि सेमानंकु मध्य फील्ड जांच परे बकिया समस्त किस्ती मिलिबो बोली सूचना मिलिछि। तेबे जेउ हिताधिकारी माने पंचम किस्तीरु वंचित हेबे सेमानंकु पंचम किस्ती देबार प्राय 1 मास परे टंका दियाजिबो। पूर्वरु चतुर्थ किस्ती रे प्राय 1 कोटी 4 लाख हिताधिकारी सुभद्रा टंका पाइथिबा बेले एथर पंचम किस्ती रे 1,26,162 जन को टंका मिलिबो। तेणु अगस्ट 27 नुहे अगस्ट 28 रे रक्षा बंधन दिन योग्य हिताधिकारी खाता को सुभद्रा टंका आसीबो। तृतीय खबर, SBI ग्राहकों पई बड़ खबर। एबे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ग्राहकों पई जरूरी खबर। SBI रा नुआ नियम अनुसार BSBD बा बेसिक सेविंग्स बैंक डिपोजिट अकाउंट धारी ग्राहक माने प्रति मासरे केवल 4टी मागणा कैश उठाण सुविधा पाइबे। एही नुआ नियम अक्टोबर 1, 2026 रु लागू हेबो बोली सूचना रहिछि। एथिरे SBI एवं अन्य बैंक ATM बैंक शाखा तथा AEPS माध्यम रे हेउथबा कैश उठाण अंतर्भुक्त रहिबो। प्रति मासर 4टी मागणा ट्रांजैक्शन सरिबा परे प्रत्येक अतिरिक्त कैश ट्रांजैक्शन उपरे 15 टंका सहित GST शुल्क आदाय करा जिवो। तेणु जदि आपण SBI रो BSBD अकाउंट व्यवहार करूछंती तेबे एही नुआ नियम संपर्क रे जानि रखंतु।